इस वास्ते मैं अर्ज़ कीती है खुदा किसको कहते थे क्या जानते थे वो तेरी ज़बान से सुनाया हुजूर अल्लाह दी ज़ात दी दलील ने इन्हां नूं वेख के पता चलदा है कि खुदा है ए मुरीद होवे ना बा कमाल उन्हूं वेख्या पता लग जांदा इहदा मुर्शिद बड़ा बा कमाल होवेगा शगिर्द हो जाए ना चंगा कामिल हो जाए तो लोग कह सकते हैं यार इंदा उस्ताद बड़ा चंगा जिन्हें शगिर्द एडा बेसबे मिसाल बनाया एडा सोना पढ़ाया ते कमाल ऐ पुत्र नु वेख के बाप दे कमालात दा पता चलदा है हुजूर दी जात नु वेख के खुदा दी जात दा पता चलदा है बोलिए सुभान अल्लाह पर एक गल सुन लो अल्लाह दी जात दी दलीलां और भी बड़ियां बेमिसाल ऐ पूरी कायनात जितने चीजा ने सारिया अल्लाह दी जात दी दलीलां ने मैं मिसाल देना वेखो ना जमीन भी अल्लाह की जात की दलील है जिन्हें पानी के उपर मट्टी ते जमीन ठहराया खुदा ही हो सकता है आसमान तक रहे हो ना कितना बड़ा आसमान इन्हें थले को तुका है भाई जिस जात ने बगैर सतूना दे बगैर थम्मा दे आसमान ठहरा छड़े सिर्फ खुदा ही हो सकता है साढ़े को एक तिनका नहीं खड़ा किया जा सकता थले कोई स्टोक ना हो कोई थले किसी किस्म की कोई मतलब थम ना हो सतून ना हो कोई ऐसी चीज जी टिकाण वाली ना हो ऐसी कोई तिनका खड़ा नहीं कर सकते ए बादल वेखे ने ना कितने बड़े बादल ने इतने हजारा लखा टन वजन पानी का उठा के कदे ही लगे जाते कदे ही लगे जाते आवाज आए इधर चले गए थले टायर लगे नहीं ना पता लगता है जिड़ी जात इन बादलों के पानी भर के इन्हों चलावन वाली सिर्फ खुदा ही हो सकता है उची बोलो सवाल चौथे आसमान से सूरज चमकद चौथे आसमान से जो चमकद पूरी कायनात च रोशनी देंदा या नहीं देंदा एक सूरज एक कायनात सारी रोशन करता है पता लगता है जिन्हें इन रोशन किया खुदा ही हो सकता है ए गुठली वेख लो एक तुसी जमीन के अंदर बीजने जो गुठली बाहर निकलती है जमीन का सीना फाड़ के एक पौधा निकलता है पौधा दरख्त बन जाता है और जेड़ा गुठली दे विच्चों एडा वड्डा दरख्त पैदा कर सकता है खुदा ही हो सकता है अंडा जिंदा है या मुर्दा अंडा जिंदा है कि मुर्दा है मुर्दा है भाई जेड़ा उस मुर्दे चो जिंदा पैदा करदा है वो खुदा ही हो सकता है बोलो सुभान अल्लाह आइए मेरी सरकार दे गुलामो इक्की डी दी सरजमीन ते रहने वाले सरकार दे आशको आओ मैं जरा मिसाल दे के वादे कर देवा मेरी सरकार दे गुलामो जिस जात ने पानी ते मट्टी नु ठहराया आसमान नु बगैर सतूना दे ठहराया और रब्बे जुल जलाल है पता लगदा है सारी कायनात अल्लाह दी जात दी दलील है जमीन भी आसमान भी दरख्त भी शमसो कमर बरगो समर गुंजाओ चटक लै लो नार सारी कायनात अल्लाह दी जात दी दलील है पर यारो जड़ी गल मैं समझानी चाहना जरा गौर नाल सुन दे जाओ जमीन कदे बोलती नहीं के खुदा है के आसमान कदे बोलिया नहीं दोस्तान यदि सूरज कदे ऐलान करदा नजर नहीं आया रात दे अंधेरे दे अंदर कदी चन ने ऐलान नहीं कीता के मैनू पैदा करन वाला मेरा खुदा है ए सारी कायनात अल्लाह दी जात दी दलील जरूर है पर ए सारिया कोई बोलन वाली दलील कोई नहीं पर मेरे कमली वाले रजपाल सरकार दे गुलाम हो हुजूर दा जिक्र सुनो वास्ते आण वाले हो सारी कायनात अल्लाह दी जात दी दलील जरूर है पर इना को जवान कोई नहीं ये सारिया चुप दलीला ने मेरा कमली वाला रजपाल इस जहान दे अंदर चुप दलील बन के नहीं आया सुना मुंह बोल दी दलील बन के आया दलील जरूर है कि अल्लाह ने पैदा किया है पर ईमान ना दसो कदे ऐस इलाके की जमीन बोलती है कि खुदा है मेरे ख्याल बोंगे वाले साढ़े इलाके च कोनी बोली इत्थे बोलती ही लगता है हौली जे बोलियो कदे जमीन च ऐलान होया कि खुदा है आसमान ने कदे ऐलान किया है कदी दरख्त बोले हो कदी सूरज चंद कोई शह नहीं बोलती ये दलीला जरूर ने कि इन्हां नूं रब ने बनाया और इतनियां बाकमाल बनाईयां ने पर मेरा नबी भी दलील है अल्लाह दी जात दी ये चुप दलीला ने हुजूर मुंह बोल दी दलील बन गया एक गल याद रखो हुजूर ऐसी दलील ना ते दूसरे लफ्ज़ां च ये दलील सामत ने दलील नाते के मेरा आका लजपाल ते जेड़ी दलील जिद ऐसियां दलीलां कोल ज़बान कोई नहीं ना जमीन नहीं बोलदी आसमान नहीं बोलदा जिदे कोल ज़बान कोई नहीं ये दलीला जो हुजूर दे दामने करम नाल वबस्ता हो जाए अल्लाह इन्हां नूं बोलन दी ताकत अता फरमावे चलो मैं दलील पेश करना हज़रत मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह मौलाना रूम का नाम सुने ना बस ने